तो गाइस बहुत टाइम से जो हमारी होंडा बिगविंग हाइनेस है उसमें बहुत सा इशू आ रहा था। लाइक जो उसकी फ्रंट स्प्रॉकेट है बहुत ही आवाज़ कर रहा था। तो आज हम होंडा हाइनेस का फ्रंट स्प्रॉकेट चेंज कराने आए हैं। 2 हाइनेस हमारे पास और हमारे पास 2 ये है। तो एक मेरे दोस्त है वो विक्रम भाई और ये मेरी हाइनेस है। इसकी स्प्रॉकेट की हालत ये है, ऑलमोस्ट ये चल चुकी है 19,000। लेकिन एक और भाई साहब है, इनकी स्प्रॉकेट की हालत है ये, दांत बिल्कुल के ख़त्म ही है। ऊपर वाले देख रहे हैं लटक रहा है, मतलब मुरझा गया है, उजड़ा चमन हो गया इसका। 37,000 चल रही है। फ्रंट स्प्रॉकेट की हालत है। फ्रंट स्प्रॉकेट ठीक लग रहा है इसका, अगला ठीक लग रहा है। अगर चेंज करके देख इसका ये है। तो मेरे ख्याल से उन्होंने फ्रंट स्प्रॉकेट अपने पहले चेंज कराया था ना आपने? हाँ, मैंने चेंज कराया था। फ्रंट स्प्रॉकेट चेंज कराया था। इसका तो मतलब बाय डिफ़ॉल्ट है। तो उनका फ्रंट स्प्रॉकेट 2-3 किलोमीटर पहले चेंज हुआ था, मतलब कि 32,000 का चल चुकी है। 32,000 पे आगे वाला, 32,000 पीछे वाला टोटल चला था। 32,000 फिर चेंज हुआ है। फिर जब उन्होंने चेंज कराया 3,000 गाड़ी और चल चुकी है। तो मतलब पीछे वाला ऑलमोस्ट 36,000 चल चुका है, 35-36,000। हाँ, से ऊपर तक। हाँ, तो टोटल पीछे लंबा चला है, आगे वाला थोड़ा कम चला है। तो अभी एक बार देखते हैं इसमें कितनी लाइफ है। मुझे इसकी लाइफ तो कम लग रही है, बाकी अभी देखते हैं आगे। अब उसका खोल लो। ये स्प्रॉकेट है 19,000 चला हुआ। वो आपका कितना 3,000 चला हुआ है। पूरी चेन ऐसी बहुत गंदगी है, आप देख रहे हो, पूरी ग्रीस व्रीस पड़ी हुई है। रियली हाइनेस है ये, 3 ईयर स्प्रॉकेट चला हुआ है फ्रंट वाला। उसका देखते हैं। छोड़ो, उसका घुमा के रख दो जरा, सही से रखना, स्क्रैच ना पड़ जाए। आराम से खींचो। दोनों कंपेयर करके एक बार देखते हैं। गरम बहुत है यार, गरम है। तो गाइज़ ये मेरी हाइनेस की चेन का फ्रंट स्प्रॉकेट है और ये मेरे एक और भाई हैं, उनके 3,000 फ्रंट स्प्रॉकेट है। तो देख सकते हैं इसकी दांत घिसा हुआ है काफ़ी, इसके दांत बिल्कुल नए हैं अभी, देखिए। तो अभी हम ये इसमें एक बार लगा के देखते हैं, शायद इससे इसकी आवाज़ कट कट आती है हाइनेस से, वो शायद कम हो जाए। उसके बाद मैं आपको फीडबैक देता हूँ। तो मैंने मारा, हो सकता मैं ही गलत हूँ, लेकिन नहीं, अभी लगा लिया है यहाँ पे हम लोगों ने। अब एक बार देखते हैं, इसकी कट कट की आवाज़ आती है, नहीं आती है। बस ये लग जाए, उसके बाद देखते हैं फिर। तो गाइस फाइनली इशू काम कर गया। आगे जो आवाज़ आती थी कट कट की, वो आगे स्प्रॉकेट जो हमारा है उसकी स्प्रॉकेट आई थिंक कहाँ गया भाई, वो स्प्रॉकेट कहाँ गया बोलो, स्प्रॉकेट आपको दिखाए। तो इसमें इशू क्या था, इसके दांत घिस गए थे। तो ये स्प्रॉकेट पे ये चेन है ना हाइनेस की, वो बैठती नहीं थी। तो इसके चक्कर में कट कट की आवाज़ आती थी। जो हमको वीडियो में डाल दूंगा आपको आ जाएगी। तो ये स्प्रॉकेट हमने चेंज किया है, स्प्रॉकेट की तरफ नया ही है। तो मैंने देखा कि बिल्कुल आवाज़ अब बंद हो गई है। तो आई एम रियली सेटिस्फाइड। तो जो भी लोग बोलते हैं कि 19,000 या 12,000 पे चेंज कर लेनी चाहिए,
मुझे नहीं लगता, मेरी बाइक खुद 19,000 चल चुकी है, बस आगे स्प्रॉकेट घिस गया था, वो मैंने बदल दिया है, अब बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है। और ये हमारे भाई साहब भी जीते जाते एग्जाम्पल है। यस, थैंक्स टू हिम। तो इन्होंने बाइक का 35,000 चलाया है, स्प्रॉकेट का आपकी बाइक का, हाँ, इन्होंने बाइक का 35,000 चलाया है, सीरियसली 37,000 चलाया है इस स्प्रॉकेट से। और इसकी लाइफ ये है, ये अब जाके घिसा है, देख रहे हैं इसके दांत अभी ऐसे हैं, एंड इसके दांत देखिएगा, इसके दांत भी अभी हैं। ये 19,000 वाला है, ये 35,000 वाला है, तो ये भी मुझे लग रहा है कि 10,000 तो लगभग 10 नहीं तो 5,000 तो और चल ही जाएगा। 10,000 चल जाएगा आराम से, 10,000 आराम से चलेगा ये। नहीं तो हम लोग देख रहे हैं, आप दोनों हम लोग आए थे लेके हाइनेस का ये जो ब्रास प्लेट है रोलन वाली, इसमें लगाने के लिए, नहीं 30,000 आराम से चलेगा ये। तो हमारे विक्रम भाई है, वो तो अपनी चेंज करवा ही रहे, लेकिन मेरे में भी लाइफ है, तो मैं तो अभी नहीं कराऊंगा। जो स्टॉक है होंडा होता है, वो बात अलग है। 1 साल बाद चेंज कराना। अब मैं देख, इनका जो दिमाग था काफ़ी काम कर गया। ब्रदर्स फॉर लाइफ, सेम सेटिस्फाइड। अब इनका देखते हैं, इनका जल्दी से हो जाए, फिर इनका एक वीडियो एक और बनाएंगे कि होंडा हाइनेस का जो स्टॉक चेन है उसमें और जो रोल ऑन चेन है उसमें क्या डिफरेंस है। ठीक है, मैं यूज करके फिर बनाएंगे। हाँ, अभी तो आजकल छुट्टी है ना, क्रिसमस लंबा वीकेंड है, चलिए अभी देखते हैं। ये तो हमारी हाइनेस तो चलो हो गई कंप्लीट, अब बस हमारी विक्रम भाई की भी जल्दी कंप्लीट हो जाए, फिर चलते हैं आगे। रोल ऑन चेन ब्रास वाली, इसको बस लूप करना पड़ेगा एक बार, फिर चमकने लग जाएगी। घुमाओ जरा एक बार भाई। ये मास्टर लिंक वाली चेन है होंडा की, ओपन लाइक मास्टर लिंक वाली नहीं आती है, अगर आपको दिखा है। रुकना भाई जरा, यहाँ पे मास्टर लिंक कहीं, ये मास्टर लिंक आप देख रहे हो, ये है यहाँ पे। सो गाइस, अभी आपने इस वीडियो में देखा कि जो मेरी हाइनेस में जो चेन स्प्रॉकेट, फ्रंट स्प्रॉकेट में जो इशू आ रहा था, जो कट की आवाज़ आती थी, वो बिल्कुल रिजॉल्व हो चुकी है। और साइमल्टेनियसली जो मेरे दोस्त की बाइक है होंडा हाइनेस ग्रीन कलर की एनिवर्सरी एडिशन, उन्होंने अपना रोल ऑन स्प्रे अपडेट किया है। सो अब सेकेंड पार्ट जो इस वीडियो को आएगा, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि रोल ऑन की जो चेन है ब्रास वाली, जो हम लोगों ने होंडा हाइनेस में लगाई है मेरे दोस्त ने, उनका क्या फीडबैक है। ऑलमोस्ट हम लोग देखेंगे अभी 500 किलोमीटर चला के, और फिर उनका फीडबैक लेंगे नेक्स्ट वीडियो में। एंड साइड बाई साइड ये भी कंपेयर करेंगे कि स्टॉक चेन और रोल ऑन की उस चेन में क्या डिफरेंस है, क्योंकि उसमें अब आपने देखा था कि वो चेन जो है रोल ऑन की, वो मास्टर लिंक वाली है, लाइक वो उसमें कनेक्टर है, वो ओपन चेन नहीं है जैसे होंडा की जो आती है। तो मुझे वो थोड़ी बात खटकी, बट देखते हैं क्या फीडबैक आता है। तो सो डू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब माई चैनल एंड फॉलो मी ऑन IG टू गेट द नोटिफिकेशन ऑफ द न्यू वीडियो दैट विल कमिंग अप सून। सो सी इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।